subscribe my channel and hit the bell icon. एक बार फिर से स्वागत है फ्रेंड्स आपके अपने YouTube चैनल शिफ्ट इंडिया में। फ्रेंड्स, इस वीडियो के माध्यम से हम यह समझने का प्रयास करेंगे कि ट्रांसमिशन लाइन से साउंड क्यों आती है और जो साउंड आती है उसको हम क्या कहते हैं। तो यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ साझा करना बिल्कुल न भूलें। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम ये समझते हैं कि जो साउंड आती है उसको हम कहते क्या है। तो उसको दो नाम से हम जानते हैं, या तो हमिंग साउंड या हिसिंग साउंड। ये दो नाम से हम जानते हैं जो ट्रांसमिशन लाइन से साउंड आती है उसको। अब ये उत्पन्न कैसे होती है? ये उत्पन्न होने के तीन कारण हैं और तीन कारण मोस्टली रूप से आप समझिए तो जो 220 केवी से नीचे के वोल्ट होते हैं, जैसे 110 केवी, 165 केवी, इतने के जो वोल्ट के जो ट्रांसमिशन लाइन होते हैं उसमें ये आवाज आपको कतई सुनने को नहीं मिलेगी। मे भी कभी रेनी मौसम हुआ या बारिश बहुत ज्यादा हो गई तो कभी आपको सुनने को मिल जाएगी, लेकिन इससे 220 केवी के नीचे आपको यह साउंड बिल्कुल सुनने को नहीं मिलेगी। अब हम देखते हैं 220 केवी में क्या होगा। 220 केवी के वोल्ट की जो ट्रांसमिशन लाइन रहती है उसमें भी कभी कभी आपको सुनने को मिलेगी। अगले सेगमेंट में चलते हैं। 400 केवी का जो ट्रांसमिशन लाइन रहेगा उसमें आपको रेगुलरली सुनने को मिलेगा, लेकिन जो उसकी हिसिंग साउंड होगी वो काफी स्लो होगी। मतलब आप अगर गौर से सुनिएगा तो आपको सुनाई देगा, जैसे आप अभी सुन सकते हैं। और इससे आगे अगर 765 केवी वोल्ट का यदि आपका ट्रांसमिशन लाइन है तो उसमें बहुत तेजी से आपको हिसिंग साउंड सुनाई देगा और वो रेगुलरली सुनाई देगा। और यदि रेनी मौसम हुआ तो वो और अधिक तेज सुनाई देगा, जैसे आप सुन रहे हैं। ये रहा तीन ट्रांसमिशन लाइन जिसमें आप इस साउंड को सुन सकते हैं। पहला, हम इसका रीजन जानते हैं कि ये क्यों उत्पन्न होता है। तो फ्रेंड्स, इसका जो पहला रीजन होता है वो कोरोना इफेक्ट के चलते। अब आप ये मत समझ लीजिएगा कि कोरोना इफेक्ट चाइना वाला, यानी जिससे अभी पूरा विश्व त्रस्त है, वो ये कोरोना नहीं है। इसको हम इलेक्ट्रिकल कोरोना बोलते हैं और ये इंसुलेटर के पास लगता है। और ये फिगर में आप देख रहे हैं, ये है इलेक्ट्रिकल कोरोना। अगर आपको इसके बारे में जानकारी चाहिए तो मैं इस पर भी एक वीडियो बना दूंगा, आप देख लीजिएगा। पहले समझते हैं कि ये कैसे उत्पन्न करता है। एक्चुअली फ्रेंड, जो हम कंडक्टर यूज करते हैं वो एयर में ओपन रहता है। जो घर में हम इलेक्ट्रिकल वायर यूज करते हैं उसमें पीवीसी का इंसुलेटर लगा हुआ आता है, लेकिन जब हम हाई वोल्टेज यानी ट्रांसमिशन लाइन में जब हम करंट को ट्रांसमिट करते हैं तो वहां जो कंडक्टर यूज करते हैं वो डायरेक्ट एयर के संपर्क में रहता है। और एयर का डाई इलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ आपको भी पता है कि 30 केवी पर सीएम होता है, यानी 30 केवी पर सेंटीमीटर से अगर ज्यादा की वोल्टेज हम एक बार में प्रवाहित करते हैं तो वो उसके आसपास के एयर को आयोनाइज कर देता है और वोल्टेज ट्रांसमिट होने लगते हैं। जैसे आप ये देख रहे हैं, ये 400 केवी का कंडक्टर है। इसके 1 सेंटीमीटर एरिया में 300 केवी करंट प्रवाहित होगी। उसके बाद जो 1 सेंटीमीटर होगी 200 केवी करंट ट्रांसमिट होगी। उसके ऊपर 100 केवी करंट ट्रांसमिट होगी। जब भी एयर ब्रेक डाउन होता है तब ये हिसिंग साउंड उत्पन्न होती है। ये रहा इसका पहला कारण। अब हम इसके दूसरे कारण को समझते हैं। दूसरा कारण होता है वाइब्रेशन। वाइब्रेशन कोई भी कंडक्टर कई माध्यम से बनता है। उसका कोर होता है, लेइंग होता है। तो जब भी कोई कंडक्टर रहता है अगर उससे ज्यादा वोल्टेज प्रवाहित करते हैं तो वाइब्रेट करने लगता है। इसके वजह से भी हिसिंग साउंड उत्पन्न होती है। और तीसरा जो कारण है वो विंड। हवा का जब प्रेशर तेज होता है तो वो हिसिंग साउंड उत्पन्न करता है। ये रहा तीन इसका मुख्य कारण जिसके वजह से हिसिंग साउंड उत्पन्न होती है। अब हम समझते हैं कि
ये जो 3 कारण हैं, इसमें सबसे ज्यादा इफेक्ट किसका रहता है हिसिंग साउंड उत्पन्न करने में? तो जो सबसे ज्यादा 90% चांसेस रहते हैं वो कोरोना इफेक्ट की वजह से रहते हैं, और जो 9% इफेक्ट रहते हैं वो वाइब्रेशन से रहते हैं, और ओनली 1% विंड के वजह से हिसिंग साउंड उत्पन्न होती है। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट करके जरूर बताइए, और जो भी आपके फ्रेंड्स ट्रांसमिशन लाइन में कार्य कर रहे हैं उनको शेयर जरूर करिए, ताकि ये चीज उनको पता लगे। यदि आप नॉर्मल आपके गांव में कोई ट्रांसमिशन लाइन गई है तो आपका ये हेजिटेशन भी दूर हो गया होगा कि क्यों साउंड करती है।